हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप कॉल करते हैं तो कॉल करते समय जो है ना आवाज़ जो है जाती नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि कॉल के समय आवाज़ नहीं जाती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि सबसे पहले आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है ना, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में ना ओके करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन मोबाइल फोन का जो नीचे की साइड में माइक होता है ना, उसे छोटा सा उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है ना, उसमें थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं जाती है। ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको बीच वाला बटन जो है नीचे रिबूट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फ़ोन जो है ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है। ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है। तो आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये वाला फैक्ट्री रीसेट का, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। ये पेज आएगा, इसमें फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी जो प्रॉब्लम है ना सॉल्व हो जाएगी। ठीक है।